अंदर एक इंडिया का मोस्ट वेनमस स्नेक है, फॉरेस्ट एरिया में हम रिलीज करने के लिए आए हैं। अगर ये रुका तो मैं आपको इसका इन्फॉर्मेशन दूंगी, अगर वो नहीं रुका तो जाने के बाद आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आप इसको पहले देख के ले लीजिएगा। अरे इसके जाने के बाद मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी। सो फ्रेंड्स, ये एक इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा था। ये पूरे इंडिया का एक वेनमस स्नेक है। ये पूरे इंडिया में कहीं पे भी मिल जाता है। सो इसे मराठी में नाग कहा जाता है और हिंदी में गेहुवन कहा जाता है, और आपको पता ही होगा इसे इंग्लिश में स्पेक्टिकल कोबरा कहा जाता है। तो इसे गेहुवन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके ऊपर गेहूं जैसे जो दाने होते हैं वैसी डिजाइन होती है, इसलिए उसे गेहुवन कहा जाता है। और ये हर एक चीज खा सकता है, जैसे पंछी के अंडे, ऐसे चूहे वगैरह कुछ भी खा सकता है। ये दूध नहीं पी सकता।